हेलो गाइज, आज भी लोग जब स्नीजिंग यानी छींक आना अशुभ मानते हैं। जापान में हमसे एक कदम आगे हैं। उनका मानना है कि कोई एक बार छींकता है तो उनके बारे में अच्छी बातें कही जा रही हैं। यूरोपियन देश का कहना है यदि कोई छींकता है तो कुछ सेकंड के लिए उनका सवाल बाहर आ जाता है। दरअसल साइंस इन सब बातों पर नहीं विश्वास करता है। यह इनवॉलंटरी मसल सेक्शन है। जब नसल मिकोसा में इरिटेशन होता है तब छींक आती है। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।